ਉਹ ਡੱਕਿਆ ਉਹਦੀ ਪਾ ਚੱਲ ਫੜ ਗਿਆ ਤੂੰ ਆ ਕੰਮ ਕਰ लो सारा बैग में लो यो लो लो जल्दी कर शुरू कर दो थोड़ा गुनिया पा इधर सैब गुनिया होना चूल्हे का एक चार नुकसान लो ये है ओके ओके तेरा अपना याद नहीं यार अस्सलाम वालेकुम स्लोली की तरह आराम से पहले ਇਹਨੂੰ ਕੱਟ ਕੇ ਲਾ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹਦਾ ਖਾਂਡੇ ਕੱਢ ਲੈ ਫਿਰ ਅਗਲਾ ਪੀਸ ਕਰਨਾ ਆਹ ਸੋਲੀ ਪਾੜ ਕੇ ਬਣਾ ਲੈਣਾ ਹੈ किच बनाया दो बना ले चल इन्हों खैर रख एक देखो दो पत्तियां नाल कर कोई लग दो पत्तियां डालने का एक और कर इन्हें खाने का गले गले कटांगे दो मिनट ऐसा बस थोड़ी देर बना ला कितने दिन काम लगाते थे चल चौक ले आ मैं क्या करते ये चलो चल बोल
ਚਲੋ ਹੁਣ ਪਤਰੀਆਂ ਫੋਕਸ ਕਰਾਂਗੇ ਭਾਈ ਪਾਣਾ ਹੁੰਦਾ ਬੰਦ ਚਲੋ क्या करी फिर वे करा मैं हाथ चल क्या कर चल इधर निकाल चल उधर लगे में चेक करनी ला लगे में चेक कर चलो भाई उठा कर वे सकता है याद है टांके पौने वाले लाने लाइन पर वो दो थले तीन काम तो शेप का आपने कर चलो और याद आई Tụt ra mình हालो तुम खा लो
ਫੁੱਲ ਲੋ ਕਰੋ ਐਲਪੀਜੀ ਵਾਲਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕੋਈ ਚਲੋ ਸ਼ੂਗਰ ਬਣੀ ਹੈ ਵੀ ਗਰਮ ਹੋ ਗਿਆ ਲੰਗੀ ਸਾਰੀ ਖਾ ਲਈ